यह मालिक सुन चुका था कि कुत्ते के फर पर आइस क्यूब रखने से उसकी असली पर्सनैलिटी पता चलती है, तो उसने सबसे पहले चिहुआहुआ पर ट्राई किया और पता चला कि वह अंदर से थोड़ा विलन है। फिर उसने पूडल पर ट्राई किया जो क्यूट लग रही थी, लेकिन जैसे ही बर्फ उसके फर को छूती है उसका असली रिएक्शन सामने आ गया। अगला था शेल्टी, जो बिल्कुल फ्रीज हो गया, जैसे ठंड की फिजिक्स कैलकुलेट कर रहा हो। लेकिन उसने सबसे बड़ी गलती तब की जब उसने इसे एक हाइपर एक्टिव डॉग पर ट्राई किया, और जब शिबा ने बर्फ महसूस की तो वही एक ऐसा था जिसे समझ आ गया कि ये बस जमी हुई पानी है।